टोटल 20 दिनों बाद खाया घर का बना हुआ चिकन। सुबह अपने बेड को ठीक करके मैं पहुंच गया मेस में और ब्रेकफास्ट करके किया पढ़ाई। 1 घंटे बाद वॉक करते पहुंचा संकट मोचन मंदिर, जो कि बाहर से अभी रिन्यू हो रहा था, एंड अंदर जाकर किया हनुमान जी की पूजा और चढ़ाया शंकर जी को जल। फिर तैयार होकर लंच करके रैपिडो का किया वेट एंड पहुंच गए एग्जाम देने। बाहर आकर खाया मोमोज और पहुंच गया हॉस्टल। फिर पिया कॉफी एंड हॉस्टल से एग्जिट लेकर पहुंच गया मेट्रो से सेक्टर 52, जहां खाया बॉइल्ड एग और गाड़ी से पहुंच गया दीदी के फ्लैट पे एंड बनवाया हांडी चिकन। रात को आ गया 24/7, जहां खाया आइसक्रीम और काशवी के नखड़े देखते हुए व्लॉग को किया एंड।